ये जानवर अपने हाथों से नहीं बल्कि अपनी आंखों से दूसरे जानवर का शिकार करता है। यह जंगल का असली भूत जिसे टार्सियर कहा जाता है और इसकी आंखें इसके दिमाग से भी बड़ा होता है, जिसकी वजह से ये रात के अंधेरे में बिल्कुल साफ देख सकता है। ये ऐसी जगह छुप के रहता है जहाँ मौत भी इसे ढूंढ नहीं पाती। एलियन की तरह दिखने वाला जानवर कई इंसान को अपनी आंखों से पागल कर चुका है, क्योंकि इसकी आंखों में ऐसी खौफनाक चमक होती है जिसे देखकर सामने वाला जानवर कुछ पल के लिए जम जाता है। और ये दुनिया का इकलौता ऐसा बंदर जैसा दिखने वाला जीव है जो पूरी तरह से मांसाहारी है और इसे जंगल का भूत भी कहा जाता है।